हमारे मराठी में एक डायलेक्ट है अहिराणी तो वो बहुत मुश्किल है मतलब ऐसा वो उसको कर पाना इतना आसान नहीं है इस लड़की ने उसके सारे डायलॉग्स जब लिखे गए तो वो सारे डायलॉग्स अहिराणी में उसने ट्रांसलेट करवाए और ये पूरी फिल्म वो अहिराणी में उसने वो डायलेक्ट यूज़ किया है एंड इट्स नॉट ईजी जेव्हा एखाद्या असा बंगला असतो तर त्या कुंपणावरनं तुम्ही तो तुमच्या लक्षात येतं ना की त्या कुंपणाला बघून की तो बंगला कसा असेल आणि तिथे जावं का तर मला असं वाटतं हा ट्रेलर म्हणजे ते कुंपण होतं आपल्यासाठी त्यामुळे जर या बंगल्यात जायचं असेल तर पाच जून ला तुम्हाला सिनेमा घरामध्ये हा चित्रपट पर बघायलाच पाहिजे एकदा जोरदार टाळ्या ता ता या ट्रेलर साठी हा ट्रेलर ज्यांनी कापलाय जयेश शिकारखाने ते पण इथे आहेत जयेश यांच्यासाठी जोरदार प्लीज महत्वाचं म्हणजे आमचा साऊंड डिझायनर कडे आहे त्याचं नाव मी विसरलो मंदार कमलापूरकर खूप छान साऊंड डिझाईन केलेलं आहे सो एक त्याचे खूप मनापासून आभार आणि आणखीही या क्षणी मला आठवत आहेत कोणाची नावं राहून गेली असतील तर असं समजा जरण ही फिल्म मुख्यत माझा कादंबरीकार मित्र आणि फार मोठा साहित्यिक मराठीतला ऋषिकेश गुप्ते हा मोठा लेखकच नाही तर खूप माझ्या जवळचा असा मित्र सुद्धा आहे म्हणजे यांनी जेव्हा कास्ट केलं तेव्हा मला ऍक्टर म्हणून सगळ्यात इरिटेट करणारी गोष्ट म्हणजे दाढी चिकटवणे आणि मिची चिकटवणे त्यामुळे मी जे जी काहीतरी काढून सगळं हे टाळता बघत होतो आणि आय वॉज सो कॉन्फिडंट अँड शुअर की मित्र म्हणून याला कन्व्हिन्स करू शकेन की मी असा क्लीन शेवून येतो आणि मी असा डॉक्टर पण त्याने मी असं म्हणतोय म्हणजे मला तो फिल्म मधनं काढायला गंगुटी ही भूमिका मी करते आणि गंगुटी विषयी सांगायचं झालं तर मला असं वाटतं की तुमच्याही मनात एक गंगुटी आहे आणि तिचं नाव काहीतरी वेगळं असेल पण तिला तुम्हाला भेटायचं असेल पुन्हा एकदा आणि ती मजा अनुभवायची असेल भयाची तर जारण बघायला नक्की या तुम्हाला तुमची गंगुटी जारण मध्ये भेटेल कदाचित आता आपण अनिताविषयी बोलत होतो तिच्याविषयी मला एक गोष्ट सांगायला आवडेल सगळ्यांना आपला कुठली कुठली भाषा होती ती अहिराणी राण, अहिराणी सर हमारे मराठी में एक डायलेक्ट है अहिराणी तो वो बहुत मुश्किल है मतलब ऐसा वो उसको कर पाना इतना आसान नहीं है इस लड़की ने उसके सारे डायलॉग्स जब लिखे गए तो वो सारे डायलॉग अहिरानी में उसने ट्रांसलेट करवाए और ये पूरी फिल्म वो अहिरानी में उसने वो डायलेक्ट यूज किया है एंड इट्स नॉट इजी मतलब वो ऐसी इट्स नॉट इजी मतलब उनका बाकी का तो क्या प्रेजेंस है आपने देख ही लिया मतलब शी स्टनिंग मतलब मराठी में हमेशा ही मैं जब ये फिल्म काफी सालों के बाद मैंने मराठी फिल्म की हिंदी में काम चल रहा था और सब लोग बोल रहे थे कि तू मराठी कभी अड़ारिस कधी अड़ आ बट इट ऑलवेज वॉज कि मैं अच्छे स्क्रिप्ट के लिए आई वॉज वेटिंग और ऋषिकेश uh, गुप्ते मैं उनकी फ़ैन थी कब से सर नॉवेल्स बड़े कमाल के उन्होंने लिखे हुए काफ़ी बाकी के भी उनके जो नॉवेल्स हैं और ये जो जॉनर है ना साइकोलॉजिकल हॉरर फ्लियर ये तो उनका मतलब हैं मतलब कमाल है मतलब बाकी के भी उनके एक मारी है वो भी मुझे बहुत पसंद है उनकी नॉवेल तो जेव ज्याच स्क्रिप्ट है मैं कड़ लो मैं मटल मैं वाँचाएल हवते एंड देन ही रेड इट हिमसेल्फ ही रीड्स ऑल्सो वेरी वेल एंड जब मैंने पहली बार सुना तो मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए बिकॉज आई एम माई सेल्फ अ वेरी स्केर्ड ऑडियंस आई वुड से तो लेकिन uh, मुझे लगा कि यही वो स्क्रिप्ट uh, है शायद जो मुझे मेरा काफ़ी सालों के बाद अगर मराठी में जो करना है तो वो ये है और uh, मुझे बहुत खुशी हुई कि इस रोल के लिए उन्होंने मुझे चुना और uh, अमोल बहुत पुराने दोस्त हैं और अमोल उसमें जिस तरह से हमारे पीछे खड़े रहे आई एम एम रियली ग्रेटफुल टू हिज इंटायर टीम प्रोडक्शन जो था हमारा और फिर इंटायर कास्ट जो मिलती गई जैसे किशोर ने कहा हम सब लोग बहुत सालों से एक दूसरे के साथ हैं मतलब काफ़ी सालों से तो उन सब के साथ काम करना मतलब फैमिली में वापस आने जैसा था मेरे लिए सो आई एम रियली रियली ग्रेटफुल टू लाइफ कि मैं इस फिल्म का हिस्सा बन पाई और अब फिल्म आपके सामने है <laughs> uh, मैं यूनिवर्स पे बहुत विश्वास करती हूँ कुछ चीज़ें यूनिवर्स ने मेरे लिए की है ऐसे मुझे लगता है तो तापसी पंधु जी की एक पार्टी थी जिसमें मुझे बुलाया गया था और उसमें मैंने दूर बाजमी सर को देखा और मैंने आज तक मतलब विकास को भी ये बात पता है मैं किसी को भी जाके मिलकर कह नहीं पाई हूँ कि भाई मुझे आपके साथ काम कुछ भी मतलब आई एम वेरी शाय दैट्स माई वीकनेस मुझे लगता है कि किसी भी एक्टर को ऐसा नहीं होना चाहिए बट पहली बार मुझे लगा कि सर को मुझे बताना चाहिए बिकॉज लो तो मुझे उनकी फिल्मों ने बहुत सपोर्ट uh, किया wow, मतलब, तो है हम मतलब like, uh, मतलब, uh, उन्होंने हमें साथ दिया है उनकी फिल्मों ने सो आई जस्ट फील लाइक टॉकिंग टू हिम एंड तब से एक uh, हमारी बातचीत शुरू हुई और सर ने मुझे कहा था कि देखिए बताइए जो भी है लेकिन उसके बाद जब इसका ट्रेलर देख के मनन ने हमें सर से मिलवाया आई एम वेरी वेरी ग्रेटफुल टू यू मनन आवर एंजल कि आपकी वजह से सर हमारे साइट में आए सो आई एम आई एम एक्सट्रीमली ग्रेटफुल मतलब अभी मुझे दो दिन लगे इस बात को सच मानने के लिए कि सर इज प्रेजेंटिंग आवर फिल्म बिकॉज इट्स रियली रियली बिग ड्रीम जैसे ऋषिकेश ने कहा आम्ही सगळे खूप खुश आहोत की अनिस बाजमी सरांनी पहिला जो मराठी चित्रपट प्रेझेंट केला तो जारण आहे आणि माझी पूर्ण टीम इथे आहे मला खूप इमोशनल वाटतं आहे आणि माझ्या माझ्या छोट्या मुलीचं काम केलेलं पण मला या छोटीचं पण खूप कौतुक करायचंय कारण आपने देखा होगा की मेरा रोल जो है उसके कुछ मेंटल इम्बॅलन्स के बारे में बात उस लड़की ने वो सब किया है सर मतलब क्योंकि बचपन से वो जो दिए बचपनसे शॉर्ट मला असं वाटतं की आ, या संपूर्ण टीम सकट मी उभी आहे आणि टेक्निकल टीमचे पण मला आभार मानायचे सगळ्यांचे आभार मानायचे आणि माय बाप प्रेक्षक आणि तुम्ही सगळे मीडिया घ्या तुम्ही ज्या पद्धतीने आमच्या बाजूनी उभे आहात मला खूप खूप बर वाटतंय तुम्हाला सर्वांप्रती कृतज्ञता